हेलो दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं तरंग इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में। तो दोस्तों आज ये वीडियो के अंदर आपको दिखाऊंगा ये जो एलजी टीवी का ये एलसीडी टीवी का मॉडल नंबर फर्स्ट आप एक बार देख लीजिए। ठीक है, इसका जो प्रॉब्लम है कि नो साउंड प्रॉब्लम। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ये जो प्रॉब्लम नो साउंड प्रॉब्लम, बट आपको दिखाना चाहता हूँ इसी टाइम पीछे इसका ऑडियो वीडियो कनेक्शन करके ही रखा है। आप देख सकते हो ये वाला वीडियो का और ये ऑडियो का। ठीक है, तो इसका साउंड कभी कभी आता है और कभी कभी नहीं आता है, इसी तरह इसका फॉल्ट है। आप खुद ही देखिए, इसका पिक्चर अभी बिल्कुल ओके चल रहा है बट साउंड अभी कुछ भी साउंड नहीं है। ठीक है, तो यही इसका फॉल्ट है। और चलिए इसका बैक कवर ओपन करने के बाद आपको दिखाऊंगा कि कौन पोजीशन से इसका फॉल्ट है। बट दोस्तों इसका स्पीकर ओके है, साउंड आईसी ओके है, तो और क्या फॉल्ट हो सकता है। तो दोस्तों देखिए इसका बैक कवर मैं ओपन किया। ओपन करने के बाद इसका ऑडियो वीडियो कनेक्शन मैं देख के रखा हूँ और अब देख सकते हो ये बड़ा वाला पीसीबी है और ये पीसीबी का मॉडल नंबर आपको दिखाना चाहता हूँ। आप ये पीसीबी का मॉडल नंबर एक बार देख लीजिए। ठीक है, ये मदरबोर्ड का मॉडल नंबर है और इसका अंदर ये जो मेन पावर सप्लाई देखिए, पावर सप्लाई का अंदर इसका बैकलाइट सेक्शन प्रॉब्लम हो गया था, तो इसीलिए देखिए दोस्तों एक ड्राइवर जो बैकलाइट ड्राइवर इसका अंदर कनेक्शन है। तो पिक्चर अभी बिल्कुल ओके चल रहा है, आप अच्छा करके देखिए। तो पिक्चर तो बिल्कुल ओके चल रहा है बट दोस्तों साउंड नहीं आ रहा है। तो आपको पिक्चर एक बार दिखाना चाहता हूँ, देखिए। तो साउंड क्यों नहीं आ रहा है, तो दोस्तों अभी मैं जब ये पीसीबी को ओपन किया, ओपन करने के बाद इसका साउंड अचानक आ गया। तो दोस्तों इसका मतलब क्या होता है कि साउंड कभी कभी आ रहा है, साउंड कभी कभी नहीं आ रहा है। तो इसका रीज़न क्या है, तो दोस्तों इसका स्पीकर देखिए, ये साइड का स्पीकर है, ये साइड का स्पीकर, इसका स्पीकर ओके है और इसका स्पीकर का जो आउटपुट पॉइंट ये पॉइंट पर कनेक्शन है। और दोस्तों ये ऑडियो आईसी है। ठीक है, ये ऑडियो आईसी है, इसका सब कुछ ओके है। बट दोस्तों अभी इसी टाइम भी साउंड नहीं है, क्योंकि आपको दिखाने के लिए देखिए ये पोजीशन के अंदर एक ये देखिए हेडफोन का कनेक्शन इधर है। ठीक है, तो पार्टी किस तरह ये सेट को चलाया कि यहाँ से एक सिग्नल इसी तरह हेडफोन कनेक्शन करके इसी तरह वो होम थिएटर का अंदर कनेक्शन किया, कनेक्शन करने के बाद वो चलाया। ठीक है, बट मैं अच्छा करके चेक करने के बाद देखा कि ये कोड ओपन करने के बाद ये स्पीकर ऑन होना चाहिए, बट ये कोड ओपन करने के बाद कभी कभी कि स्पीकर ऑन नहीं होता है, मतलब साउंड नहीं आता है टीवी के अंदर। तो दोस्तों बट इसी टाइम साउंड आ गया। आपको दिखाना चाहता हूँ कि देखिए ये कोड ओपन करने के बाद, देखिए ये कोड को ओपन करूँगा, ओपन करने के बाद साउंड आ जाएगा। आप खुद ही एक बार देख लीजिए। देखिए दोस्तों, कर्मचारी ने भी बच्चे की जिद मान ली और दोनों स्टूल पेपर सिजर खेलने लगे। देखिए साउंड आ गया। देखिए हारने के बाद तो ये कोड लगाने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों ये कोड में जब लगाया तो साउंड चला गया। बट दोस्तों ये कोड ओपन करने के बाद कभी कभी साउंड नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब दोस्तों देखिए ये सॉकेट का फॉल्ट है। ये जो हेडफोन का सॉकेट है आप देखिए ये साइड, ये सॉकेट का फॉल्ट है। तो ये प्रॉब्लम फिर भी आ सकता है, ये कब आएगा और कब नहीं आएगा ये भी आइडेंटिफाई करना प्रॉब्लम है। तो क्या करना पड़ेगा, चलिए आपको प्रैक्टिकली एक बार करके दिखाता हूँ कि ये कोड लगाने के बाद इसका अंदर जो ऑडियो लाइन ये कट आउट हो जाता है और ये ओपन करने के बाद वो ऑडियो लाइन देखिए नजर आ रही है। उन्होंने रणबीर 24 की सेट पर ये आकांक्षा को ऑटोग्राफ। तो दोस्तों ये ओपन करने के बाद ये ऑडियो लाइन कनेक्शन होना चाहिए। बट दोस्तों कभी कभी जब नहीं होगा तो क्या करना पड़ेगा, तो आपको प्रैक्टिकल इसी टाइम एक बार दिखाना चाहता हूँ कि देखिए आपको प्रैक्टिकली एक ट्वीजर लेके दिखाता हूँ। ठीक है, आप एक बार वेट कीजिए, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ट्वीजर लेके। देखिए मेरा पास ये ट्वीजर है। ठीक है, और ये जो ऑडियो का जैक है यहाँ पर पॉइंट देखिए, 2 पॉइंट देखा जाता है। ठीक है, ये 2 पॉइंट ऑडियो का। देखिए मैं ये पॉइंट पर ये कोड में ओपन नहीं किया, बट ये कोड जब इन करेगा तो ये पॉइंट आउट हो जाता है। चलिए मैं आपको शॉर्ट करके एक बार दिखाता हूँ। देखिए साउंड आ जाएगा। होता है जब एक बास्केटबॉल का मैच अचानक से WWE का अरीना बन जाता है। एक खिलाड़ी
खिलाड़ी जैसे ही बॉल नेट में डालने वाला होता है वैसे ही देखिए दोस्तों, जब मैं छोड़ देता हूँ तो साउंड चला जाता है, मतलब ये सॉकेट का फॉल्ट है। तो चलिए फिर भी आपको एक बार ये सॉकेट, ये 2 पिन को कनेक्शन करके दिखाता हूँ। देखिए किस तरह ये दादी गाने पर हाई एनर्जी के साथ डांस। तो दोस्तों चलिए, ये सॉकेट को मैं ये कनेक्शन करके आपको देखा है कि ये सॉकेट फॉल्ट से साउंड नहीं आएगा, तो क्या करना पड़ेगा। दोस्तों जब इसी तरह कनेक्शन हो जाता है तो ये होम थिएटर का अंदर साउंड चला जाता है। बट दोस्तों इसी टाइम मैं क्या करूँगा कि नेक्स्ट टाइम ये फॉल्ट ना हो जाए, तो इसीलिए मैं ये 2 पॉइंट को मैं शॉर्ट कर दूँगा। ठीक है, ये जो 2 पॉइंट, ये पॉइंट को मैं शॉर्ट कर दूँगा। शॉर्ट करने के बाद क्या होगा कि ये कॉर्ड कनेक्शन करने के बाद तब भी इसका अंदर साउंड आएगा। ठीक है, बट ये साउंड भी आएगा और उसका साथ होम थिएटर का साथ कनेक्शन करेगा तो तब भी साउंड आएगा। तो दोस्तों इसीलिए क्या करना पड़ेगा, ये जो टीवी है, टीवी का जो म्यूट सिस्टम है, ये टीवी का म्यूट सिस्टम ऑफ करेगा तो दोस्तों टीवी का म्यूट सिस्टम ऑफ करेगा तो साउंड इधर आएगा कि नहीं, ये भी एक बार आपको टेस्ट करके दिखाना पड़ेगा। बट दोस्तों ये टीवी का रिमोट मेरे पास अभी नहीं है, तो इसलिए आपको मैं चेक करके कैसे दिखाऊंगा दोस्तों, इसलिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। थैंक यू दोस्तों ये वीडियो फुल वॉच करने के लिए।